इस वीडियो को सेव कर लीजिए। आपने बोला कि आप चलते हैं तो सांस फूल जाता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। आप अपने पाँव को, पंजे जो होते हैं उनके पंजों के बल पर ऐसे खड़ा होइए, ऐसे करके पंजों के बल पर खड़ा होकर अपने हाथों को स्ट्रेच दीजिए। एड़ी के बल पर चलिए, पंजों के बल पर चलिए। दिन में रूटीन में ये सुबह के टाइम में या शाम के टाइम में किसी भी टाइम कम से कम 20-25 कदम चलिए, आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और जब आप सुबह का पानी पिए तो उखड़ू बैठकर उसको सिप सिप कर पानी पीजिए, तो भी आप ठीक महसूस करेंगे। अगर घुटनों की प्रॉब्लम ज्यादा है तो विंटर के मौसम चल रही है, हासिंगर के पत्ते लीजिए और 2 पत्ते पानी में, एक गिलास पानी में उबालिए। आधा रह जाए तो सुबह खाली पेट पीजिए, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, ये गर्म होते हैं। अगर किसी को गर्म चीज सूट नहीं करती है तो पानी कम मात्रा में लीजिए।